इसका पत्ता भी काम का है, जड़ भी काम का है, फल लग रहा है वो भी काम का है, और अगर इसके कांटे लेंगे तो वो भी काम का है। इसके अंदर 190 प्लस बायोएक्टिव न्यूट्रिशन पाया जाता है। और कई सारी ऐसी बीमारियां, व्हाइट पैचेस की प्रॉब्लम है लोगों को, लाइपोमा की प्रॉब्लम थी, वो 3-3 महीने के अंदर सीबकथॉर्न को इस्तेमाल करने के बाद ठीक हुई है। रिसर्च 120 से ज़्यादा रिसर्च यही कहती है कि अगर आपको डायबिटीज से रिलेटेड कोई इशू है तो आप सीबकथॉर्न को ले सकते हैं। उसमें क्या है कि वो बहुत ज़्यादा हेल्प करता है इंसुलिन को रेगुलेट करने में, राइट। थायराइड की समस्या है तो जितनी भी हार्मोनल बैलेंस करने की जो समस्या होती है, हार्मोनल इम्बैलेंस प्रॉब्लम होती है, उनको बैलेंस करने में बहुत ज़्यादा काम करता है। कई सारी रिसर्च आप गूगल पे जाके चेक कर सकते हैं।